जय राधा माधवा कुंज बिहारी। जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी। जय राधा गोपी जन वाला भान जय गिरिवर धारी। यशोदा नंदना जय ब्रज जन रंजना। यमुना तीरा वनचारी जय कुंज बिहारी। जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी। गोपी जन वाला भाजया गिरिवर धारी। यशोदा नंदना जय ब्रज जन रंजना। यमुना तीरा वनचारी जय कुंज बिहारी। हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे। गौरांगा
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Arrivo! Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Gaura Hari! Patita Pavana, Patita Pavana, Patita Pavana, Gaura Hari! Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Jai Prabhupada, Prabhupada. Prabhupada, Srila Prabhupada. Nitai, Nitai, Gora Haribo, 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 Gora Haribo. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare, Rama, Rama Rama, Hare Hare, Haribo! Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, sab boliye, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hey!
Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Paramahansa Parivrajika Charya Ashtutrashta Shishimata Nika Swami Bhai Chanami Bhakti Dhan Swami Shila Prabhupada Ki Varantarat Shimad Bhagavatam Mahapurana Ki Anantakuri Vaishnava Vrinda Ki All glories to the assembled devotee So Bhakta Harulai Jai Jai Kar Ki Ho Jai Gaura Premanande Hare Hare Jai Shishi Guru Gauranga Jai Shila Prabhupada Ki Jai Hey Krishna So it's a great privilege for us to welcome amongst us our own Patri Prabhu. Patri Prabhu is well known everywhere, but still there are some of you who have just joined the temple recently. You might want to know more about him. His Grace Patri Prabhu serves as one of the co-regional secretaries of Nepal. He was recently conferred with the Janaseva Prabal Shri Award by the Nepal government. For wonderful services rendered to the society. Apart from that, he is a multilingualist. He is a multi-musician. He can play innumerable number of instruments. He is a very good sketcher and painter. He is a PhD. And of course, he is a great source of inspiration across the world for several devotees. Even wonderful humanitarian work that was rendered during the famous or infamous Nepal earthquakes. So, it's been a great privilege for us to have Patri Prabhu visiting Delhi, but not so often as before. So we want to request him to come more often. His Grace Patri Prabhu Ki. Shila Prabhupada Ki Jai. Ananta Kuri Vaishnava Vrinda Ki Jai. Kaun sa bhasha mein class dena aaj? Hindi, English? Hinglish. Okay. I'll give class in Ukrainian or in Russian. English? Hindi? Hinglish? Okay. Okay. Bengali ma. Gaudiya Sampradaya, Bengali. Judy Bhogoner Kripa Hobi Toholi Sob Kichu Hote Puri. Kathanchana smriti yasmin duskaram sukaram bhavit vismriti viparitam syad sri chaitanya namamitam ek shlok ache chaitanya charitamrita te bhalo judi to apni chaitanya mahaprabhu par smaran korben bhagwan kripa korbe ekdam anyway main aapke hindi mein baat karunga jab agar aap bhagwan ka smaran karenge chaitanya mahaprabhu ka jo smaran karte hain unko sabse bada kathin kaam bahut aasani ho jata hai अंगुली का काम है बाएं हाथ का खेल लेकिन जो भगवान को नहीं स्मरण करते हैं विपरीतम सियत बहुत सारे छोटा काम जो है ना बहुत बड़ा पहाड़ एवरेस्ट जैसा पहाड़ हो जाएगा मेरु पहाड़ जैसा हो जाएगा बहुत मुश्किल कथनचन स्मृति यस्मिन दुष्करम सुकरम भावित जो बहुत मुश्किल है काम है
बहुत सुख पूर्वक हो जाते हैं, सुसुखम कर तो मजा आ जाते हैं, है ना। लेकिन जो चैतन्य महाप्रभु को भूल जाते हैं वो सब कुछ होता। एक बार इस होलीनेस इंद्रजुना महाराज आ गया, यहाँ भी हमारे नेपाल में आ गया कल, तो क्लास देता था। एक बार क्लास दिया, शुरू किया हरे कृष्ण, तो उन्होंने एक बार हमारा इस्कॉन के अध्यक्ष निवेदन किया, महाराज थोड़ा क्लास दीजिए आज, क्लास भागवतम क्लास। ठीक है, तो महाराज बैठ गया, जो विदेश का काम है, विदेश का कहानी, तो वो बैठ गया और कीर्तन, जय राधा माधवा कुंज बिहारी, और कीर्तन शुरू हो गया। भक्त लोग कीर्तन करते करते 15 मिनट, आधा घंटा हो गया, एक घंटा हो गया, 2 घंटा हो गया, तो टेम्पल प्रेसिडेंट थोड़ा चिंतित हो गया, थोड़ा बिचली हो गया, भाई महाराज क्लास ब्रेकफास्ट अभी क्लास कब होगा। 2 घंटा हो गया, 2.5 घंटा हो गया, कीर्तन चल रहे तो अध्यक्ष ऐसा बैठ रहे, क्लास महाराज क्लास भागवतम क्लास, और महाराज क्लास का काम क्या बोला, ये मेरा क्लास था। यस्या संकीर्तन नामनम सर्व पाप प्रनाशनम प्रणाम दुख सामानस्तम प्रणाम हरिम परम। ये विराम है ना, संपूर्ण शास्त्र का जो है विराम, अंतिम सार, श्रुति सारमेकम यम स्वानुभावम अखिलम, श्रुति सारमेकम अध्यात्म दीपम अतिथि तीर्षतम तमुंधम संसारिनम करुणयाह पुराण गुह्य। पुराण गुह्य में बोला गुह्य ज्ञान है सार, यम स्वान श्रुति सारमेकम, सार क्या है, सार यस्या संकीर्तना नाम नाम सर्व पाप प्रनाशनम तम प्रणामी हरिम परम, दुर्गम शिवम गणेशम हनुमानम, ठीक है, लेकिन हरिम परम ये लोग समझते नहीं क्या, नते विदु स्वर्थ गतिम ही विष्णुम दुराशय ही बहिरथमानिना अंधायंथंदरुपनियमानस तिपिशतंत्र मुरुदम निबंध। एक अंडा दूसरा अंडे को पकड़ करके दोनों कुआं में गिर जाते हैं, कोई भविष्य है ही नहीं, चाहे कोई भी हो, चाहे जीरो चाहे हीरो, चाहे राजा चाहे प्रजा, चाहे बाइडेन चाहे पुतिन चाहे जेलेंस्की चाहे कोई भी हो, अगर भगवान जिस भजन में राम जी का नाम ना हो उसी भजन को गाना नहीं चाहिए। ये वास्तव में शास्त्र तीसरा स्कंद भागवतम का एक सार है। नहीं यत कर्म धर्मया ना विरगाय कल्पते, नहीं यत तीर्थ सेवाया जीवन अपि मृत्यु ही सहा। अगर हमारा कर्म जो है हमको धर्म तक नहीं पहुंचा देते, कर्म बेकार है, श्रमाय वही केवलम। अगर कर्म करते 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 धर्म भी मिल गया, बहुत सारे प्रकार के धर्म होता है, विधर्म अधर्म बहुत सारे, हाँ, लेकिन धर्म करते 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 वैराग्य नहीं आते हैं। वैराग्य विद्या निज भक्ति योग शिक्षार्थम एक पुरुष पुरुष, अगर ये वैराग्य नहीं होता है, वैराग्य हृदय में नहीं होता है, वो धर्म बेकार है, कैसे धर्म है। भगवद्गीता का ज्ञान ही, भगवद्गीता नाम सदैव बोलता हूँ, भगवद्गीता जब ले लीजिए पढ़ते ना हम लोग ना, भगवद्गीता यथारूप, आजकल तो बहुत गीता हो गया, भगवद्गीता जैसा था भगवद्गीता जैसा होगा, भगवद्गीता यथार्थ, यथारूप नहीं, बहुत सारे लोग हैं लेकिन उसमें पढ़ते पढ़ते कृष्ण जी है ही नहीं उधर, ओम निराकार निर्गुण शांति ओम समथिंग, भगवान को ही हटा दिया, बताइए। लेकिन भगवत गीता का सार क्या है, भगवत गीता का नाम में ही सार है, श्रुति सारम एकम, क्या गीता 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 बोलते रहो क्या होगा, गीता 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 गी सर्वधर्मं परित्याज ममेकं शरणं व्रज। गीता गीता का सार गीता का नाम है, लेकिन वो पश्यन अपि न पश्यति, वो दिखते नहीं, क्या क्या अर्थ निकलते हैं। अगर वो हमको धर्म वैराग्य नहीं देते हैं, धर्म कैसे बिगाड़ है धर्म। अगर वैराग्य भी प्राप्त हुआ ओम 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 गुफा बाबा त्यागी वैराही महामंडलेश्वर पागल बाबा बहुत देख लिया मैं, 1108 महामंडलेश्वर त्यागी महाराज पागल बाबा, शुरू से होना चाहिए पागल बाबा और बाकी सब। प्रमत्त कुरुते विकार्म प्रकृष्ट रूपी न मत्तः, पागल शास्त्र बोलते हैं,
लेकिन वो वास्तव में जो है, अगर हमको वैराग्य भी मिल गया, अगर भक्तों को सेवा करने के लिए मोक्ष नहीं मिलता है, अगर हाँ अप्राणस्या ही देहस्या, अगर भक्ति है ही नहीं तो त्याग वैराग्य क्या है? हाँ, बंदर भी वैरागी है, बहुत सारे वैरागी है। हमको अंत में जो है प्रेम पुमर्थम, हमको प्रेम चाहिए भगवान के प्रति। इसलिए हम लोग श्रीमद् भागवतम पढ़ते हैं रोज, नित्यम भागवतम सेवया, इत्यर्थ सेवया, किताब भागवतम और भक्त भागवतम। तो इसी प्रकार हम लोग क्यों पढ़ते हैं उसको, ये कोई जबरदस्त ठीक है मरने के लिए सुनना पड़ता है, क्या करें, अभी तो भूख लग गया, पाइप भाजना पड़ते, क्या जल्दी क्लास करो, खत्म कर दो, हो गया प्रसाद, प्रसाद ये हमारा प्रसाद है। तुलाय मलविन पीना स्वर्गम ना पुनर्भवा भगवत संग संगस्या मर्थ्यानम की मुतसिसा। हम लोग स्वर्ग से जो है तुलना नहीं कर सकते, ये श्लोक दो बार भागवत में बताया गया है। भक्तों का संग बहुत इतना दुर्लभ चीज है, नहीं मिलता है ऐसा मौका बारम्बार। इसलिए हम लोग आज आपके साथ चर्चा करते हैं श्रीमद् भागवतम महापुराण 6 स्कंद अध्याय 1 अध्याय 8 है ना, श्लोक संख्या 1-12 1-12 तक। श्रीराज उवाच यया गुप्त सहस्राक्षाः सवाहन रिपुसैनिकं क्रीदन्निवाविनिर्जित्या त्रिलोक्या भूभुजे श्रियं भगवंस्तन्ममख्याहि वर्मा नारायणात्मकं यथा तातायिनः शत्रून् येना गुप्तो जयन मृधे। हिंदी किताब दे दीजिए ना, हिंदी तो पढ़ना पड़ेगा ना, आप लोग संस्कृत समझते हैं, किंचित किंचित जानाति संस्कृतम, अनुवाद तो करना पड़ेगा। राजा परीक्षित ने श्रीला शुकदेव गोस्वामी से पूछा, हे प्रभु कृपा करके मुझे वहाँ विष्णु मंत्र कवच बताइए जिससे राजा इंद्र की रक्षा हो सकी और यहाँ अपने छात्रों को उनके वाहनों सहित परस्त करके तीनों को लोगों की ऐश्वर्य का उपभोग कर सका, कृपया मुझे वहां नारायण का वज बताइए जिसके द्वारा इंद्र ने युद्ध में अपने उन शत्रुओं को हराकर सफलता प्राप्त की जो उसे मरने का प्रयत्न कर रहे थे। समझ गया ना? मैं भी समझ गया, ठीक है, पढ़ो पढ़ो, ऐसे काम करिए, ठीक है, फटाफट पढ़िए अनुवाद, पूरा क्लास नहीं श्लोक में पढ़े, दूसरा तीसरा चार छः फटाफट, हाँ ना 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 अनुवाद है ही नहीं उधर, आप उसको पढ़िए, दूसरा तीसरा चार नाम सर, 12 श्लोक तक पढ़ना चाहिए, कोई तात्पर्य नहीं है, ओनली श्लोक अनुवाद, हाँ संस्कृत अनुवाद, ओके अनुवाद तात्पर्य कृष्ण कृपा श्रीमूर्ति अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत समाज गुरु शील प्रभुपाद के द्वारा शील प्रभुपाद की ये तीसरे श्लोक का अनुवाद है। शील सुखदेव गोस्वामी ने कहा देवताओं के राजा इंद्र ने देवताओं के द्वारा पुरोहित के रूप में नियुक्त विश्व रूप से नारायण कवच के संबंध में पूछा।
विश्वरूप द्वारा दिए गए उत्तर को तुम ध्यानपूर्वक सुनो. अब श्लोक संख्या 4, 5 और 6 एक साथ, उनका अनुवाद इस प्रकार है. विश्वरूप ने कहा, किसी प्रकार के भय का अवसर उपस्थित होने पर मनुष्य को चाहिए कि सर्वप्रथम अपने हाथ पांव धोएं और तब यह मंत्र जपकर आचमन करें. ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोऽपि वा यस्मरेत् पुंडरीकाक्षं सबाह्याभ्यंतरश्चुचिः. श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु. तब उसे चाहिए कि कुश घास को छूकर शांत भाव से उत्तर की ओर मुख करके बैठ जाएं. पूर्णतया शुद्ध होने पर उसे चाहिए कि 8 शब्दों वाले मंत्र को अपने शरीर के दाहिनी ओर के 8 भागों में छुआएं और 12 शब्दों वाले मंत्र को हाथों में छुआएं. फिर नारायण कवच से स्वयं को इस प्रकार बांधें, पहले 8 शब्दों वाले मंत्र ओम नमो नारायणाय का जप करते हुए प्रथम शब्द ओम या प्रणव के प्रारंभ करके अपने हाथों से अपने शरीर के 8 अंगों का स्पर्श करें. पहले दोनों पांव छुएं, फिर क्रमशः घुटने जांघ पेट हृदय छाती मुंह तथा सिर को छुएं. इसके बाद उल्टे क्रम से मंत्र का जप करें, अर्थात अंतिम शब्द या से प्रारंभ करें और अपने शरीर के अंगों को भी उल्टे क्रम से छुएं. ये दोनों विधियां क्रमशः उत्पत्ति न्यास तथा संहार न्यास कहलाती हैं. अब श्लोक संख्या 7. तब उसे चाहिए कि 12 अक्षरों वाले मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें. इस मंत्र के 12 अक्षरों को दाहिने हाथ की तर्जनी से प्रारंभ करके बाएं हाथ की तर्जनी तक प्रत्येक अंगुली के छोर पर प्रत्येक अक्षर का उच्चारण करते हुए रखें. शेष 4 अक्षरों को अंगूठों के पोरों पर रखें. अब श्लोक संख्या 8, 9 और 10 एक साथ है, उनका अनुवाद. फिर उसे 6 अक्षरों वाला मंत्र अथवा ओम विष्णवे नमः जपना चाहिए और ओम को अपने हृदय पर, वी को शिरोभाग पर, श को भौहों के मध्य, ण को चोटी पर तथा वे को नेत्रों के मध्य रखना चाहिए. तब मंत्र जपकर्ता न अक्षर को अपने शरीर के समस्त जोड़ों पर रखें और म अक्षर को अस्त्र के रूप में ध्यान धरें. इस प्रकार वह साक्षात मंत्र हो जाएगा. तत्पश्चात उसे चाहिए कि अंतिम शब्द म में विसर्ग लगाकर मह अस्त्राय भट इस मंत्र का जप पूर्व दिशा से प्रारंभ करके सभी दिशाओं में करें. इस प्रकार सभी दिशाएं इस मंत्र के सुरक्षा कवच से बंध जाएंगी. श्लोक संख्या 11. इस प्रकार जप कर लेने के बाद मनुष्य को चाहिए कि वह 6 ऐश्वर्यों से युक्त तथा ध्यान करने योग्य पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के साथ अपने आप को गुण की दृष्टि से समान समझें. तब उसे चाहिए कि वह निम्नलिखित नारायण कवच अर्थात भगवान श्री नारायण की सुरक्षा स्तुति का जप करें. अब श्लोक संख्या 12. परमेश्वर पक्षीराज गरुड़ की पीठ पर आसीन है और अपने चरण कमल से उसका स्पर्श कर रहे हैं. वे अपने हाथों में शंख चक्र ढाल तलवार तलवार गदा तीर धनुष तथा पाश धारण किए हैं. ऐसे 8 भुजाओं वाले पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान सभी समय मेरी रक्षा करें. वे सर्वशक्तिमान हैं क्योंकि वे 8 योग शक्तियों अणिमा लघिमा इत्यादि से समन्वित हैं. तात्पर्य ध्यानपूर्वक श्रवण करें. ईश्वर से तादात्म्य का चिंतन अहंग्रोपासना कहलाती है. इस उपासना से कोई ईश्वर नहीं बन जाता किंतु गुणों की दृष्टि से वह अपने आप को परमेश्वर के समान मानता है. यह मानकर कि जिस प्रकार नदी का जल समुद्र के जल के समान है, उसी प्रकार व्यक्ति की आत्मा परमात्मा का धर्म सम है. आत्मा परमात्मा का धर्म सम है. उसे इस श्लोक में बताई विधि से परमेश्वर का ध्यान करना चाहिए और उनकी शरण में जाना चाहिए. जीवात्मा सदैव परमेश्वर के अधीन है. फलतः उनका कर्तव्य यह है कि वे सभी परिस्थितियों में सुरक्षित रहने के लिए श्री भगवान से कृपा याचना करें. श्रील प्रभुपाद की. ओम अज्ञान तिमिरंधस्य ज्ञानांजना शलाकय चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्. नष्टप्रयेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी.
यम स्वानुभावम अखिलम श्रुतिसारमेकम अध्यात्म दीपमतिथि तीर्षतम तमुन्धुम संसारिनम करुणयाः पुराण गुह्यम तम व्यास सूनुम उपयामि गुरु मुनीनम मुखम करुति वाचालम फल्गुम लंगयते गिरिम तत्कृपतमहं वंदे श्रीगुरुं दिनतारिणे अजानुलंबित भुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलायतक्षौ विश्वंबरो द्विजवरो युगधर्मपालौ वंदे जगत्प्रियकरो करुणावतारौ वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानं पवनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार श्रीवासदि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। इन चैतन्य भागवत एक श्लोक है भक्ति योग भक्ति योग भक्ति योग धाम भक्ति ए कृष्ण नाम स्मरणा क्रंदान। ये श्लोक चैतन्य महाप्रभु ने बताया जब अद्वैत आचार्य एक विश्वरूप दिखना चाहता था, भगवान का जो है सर्वशक्तिशाली रूप जो है इसी भौतिक संसार में विश्वरूप। प्रभुपाद जी बताते हैं अगर कोई भगवान है तो दिखाओ अपना विश्वरूप। तो अद्वैताचार्य समझ गया भाई ठीक है आप भगवान तो है जरूर, थोड़ा कुछ बाप का बेटा सिपाही का घोड़ा कुछ नहीं तो थोड़ा विश्वरूप दिखाइए ना थोड़ा। तो चैतन्य महाप्रभु तुरंत ऑडिटोरियम में जो है उसको केवल एक बैठा दिया अद्वैताचार्य अभी दिखाते हैं आपको। उस समय नित्यानंद प्रभु नवद्वीप में घूम रहे थे अवधूत नित्यानंदा है। उन्होंने देखा कुछ सिनेमा होने वाला है, मेरे को बुलाया नहीं, जबरदस्ती गया उसमें दौड़ के गया अद्वैताचार्य के घर में। और जब ही पहुंच गया अद्वैताचार्य दरवाजा घुस गया, वो तैयारी किया था प्रतीक्षा किया था उनको, ये जल्दी जल्दी जाइए हम लोग शुरू नहीं कर रहे हैं आपको प्रतीक्षा कर रहे हैं। वो आया और दोनों को जो है विश्वरूप बाबा विश्वरूप दिखाया और विश्वरूप को देखकर जो है अद्वैताचार्य और नित्यानंद नचने लगा पागल की तरह नचने लगा आलिंगन करने लगा हाँ नचने घूमने। तब जो है भक्ति योग भक्ति योग भक्ति योग धान ये क्या मिल गया कृष्ण जी का स्मरण सततम स्मर्तव्यम विष्णु भक्ति ए कृष्ण नाम स्मरण क्रंदान। सो भगवान को स्मरण करना बस, अगर विस्मृतम विस्यत विपरीतम स्यत तो गड़बड़ हो जाएगा। स्मरण करना ऐसे असंकीर्त की चैतन्य स्मरण करना चाहिए, भगवान का नाम स्मरण करना चाहिए। इसी प्रकार हम लोग देखते हैं परीक्षित महाराज अभी देखिए उनको श्राप मिल गया 7 दिन के अंदर सीताराम शरीर और गया। हाँ सीताराम होने वाला है और तुरंत अपना मुकुट छोड़ के मैनेजमेंट किसी को दूसरे को दे दिया, अपना पुत्र को दे दिया। गड़बड़ होता है ना कभी कभी, ऐसे गड़बड़ होता है इस संसार में। जो नया पीढ़ी आने वाला वो प्रचार करते थोड़ा रजगुणी प्रचार उत्साहमयी और दूसरे को देते हैं प्रचार, और जो बूढ़ा लोग जो उसको थोड़ा शरीर 50 नंबरम रजत 50 साल के बाद थोड़ा त्याग करके जो है ओम सतोगुणी अपना अनुभव प्रदान करना पड़ते हैं, नहीं मैनेजमेंट करते हैं कभी कभी। देखिए आजकल राजा दुनिया का राजा इतना बूढ़ा लोग हो गया, चाहे कोई भी देश ले लीजिए, नया केवल लंदन में अभी हो गया, बाकी सब लोग बहुत कितना वर्ष हो गया अभी सफेद कपल हो गया वो संसार चला रहे हैं। और जो युग जो है वो युवा लोग होता है उसको मौका ही नहीं मिलता है। और परिणाम क्या परिस्फलिना परिचय आती फल देखो, बहुत बड़ा खतरनाक परिस्थिति अभी संसार में। इसलिए बस अभी कवच चाहिए संसार के लिए। कौन सा कवच? तो परीक्षित महाराज पूछ रहे मेरे को ये कवच बता दीजिए, क्योंकि अंतकाल में अंताकाली स्मरण मुक्त वाकाली वाला मेरे को क्या, मेरे को भक्ति चाहिए, मेरे को कौन सा कवच ऐसा है जो मेरे को सुरक्षा कर सकते हैं। परीक्षित महाराज नहीं प्रार्थना कर रहे हैं, मेरे को भगवान का स्मरण करना है, भगवान के प्रति आसक्ति है,
उन्होंने यही प्रार्थना किया, अगर आप मेरे को कोई भी आशीर्वाद देना चाहते हैं संत महात्मा जी लोग, मेरे को एक आशीर्वाद दीजिए, मेरे को तीन चीज चाहिए, अगर मेरे को फिर जन्म लेना होगा, अगर फिर पुनश्च भूयत, अगर मेरे को फिर जन्म लेना पड़ेगा, मेरे को ऐसा आशीर्वाद दीजिए भगवान को कभी भूल ना जाए। पुनश्च भूय भगवान अन्ते प्रसंगस्य तद आश्रयेषु महत्स्वयं यम उपयामि सृष्टि मैत्री अस्तु विश्वस्य नमो द्विजेभ्यः। मेरे को तीन चीज चाहिए भक्त लोग, साधु महाराज लोग, मेरे को भगवान के प्रति आसक्ति, भक्तों का संग और संपूर्ण जीव के साथ मित्रता चाहिए मेरे को, मेरे को झगड़ा नहीं करना चाहिए मेरे किसी से। इसीलिए ऐसा कवच दीजिए मेरे को जो मेरे को पूरा जीवन प्राण सुरक्षा कर सकते हैं। तो शुक्रदेव गोस्वामी उनको सब सिखाते हैं, और क्यों उसको कहते हैं न्यास कहते हैं, हमारा पंचरत्र के विधि के अनुसार और सनातन गोस्वामी समझाते हैं हमको, न्यास होता है ना, भगवान का नाम लेते हैं, ओम केशवाय नमः, ओम मधवाय नमः, ओम गोविंदाय नमः, हम क्यों भगवान का नाम लेते हैं अंदर। पहले शरीर को जो है थोड़ा तैयारी करना चाहिए, जैसा हम लोग आध्यात्मिक दुनिया में प्रवेश नहीं कर सकते जब तक हम लोग आध्यात्मिक नहीं है, भगवान को स्पर्श नहीं कर सकते जब हम लोग खुद आध्यात्मिक नहीं हुआ थोड़ा थोड़ा, क्योंकि आप देखा सहित रेडियो, रेडियो स्टेशन होता है ना, स्पीकिंग बीबीसी इन, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, जब तक हमारा एंटीना नहीं पकड़ लेगा ये तरंगा तब हम लोग मायरा तरंगा पकड़ लेते हैं, कौन सा रेडियो स्टेशन पकड़ लेते पता ही नहीं। आजकल तो पूरा दुनिया मुट्ठी में, कौन सा स्टेशन, आजकल कुत्ता बिल्ली भी मोबाइल के साथ घूमते रहते हैं, कौन सा तरंगा पकड़ लेते हैं। तो चैतन्य महाप्रभु बोलते हैं नहीं नहीं हमको प्रचार करना चाहिए, यार देह हतरे का कृष्ण उपदेश हमारा आज्ञा है। लेकिन उसके बाद बोला उसी ब्राह्मण को, कुर्म को बोला, देखिए आप मेरे को स्मरण करोगे मायरथ तरंग आपको नहीं पकड़ेगा, और क्या मिलेगा, हाँ मेरा मोरा संगा, आपको मेरा संगा, मेरा तरंगा पकड़ लेगा, आपको हरे कृष्ण तरंगा पकड़ लेगा। इसलिए हमको हमेशा भगवान का नाम लेना चाहिए। तो वो पूछ रहे हैं मेरे को कैसा कवच, वो संपूर्ण शरीर में नारायण ना, उसके उल्टा सीधा उल्टा करना पड़ता है ना, बहुत सारे अंग में तो लगाना, तब हमारा शरीर थोड़ा शुद्ध हो गया, शुद्धि के लिए। उसके बाद जो हमारा पास प्राण वायु हवा वो भी शुद्ध करना पड़ता है, उसके बाद मन सब पूजा करना पड़ता है भगवान को, जो है थोड़ा सा मन शुद्ध हो जाएगा। मनस एक वचन एक कर्मण एक इति ब्राह्मण, हाँ मनसा अन्य वचन अन्य कर्मण अन्य ये क्रीपण, हाँ अगर सोचते हैं कुछ कुछ बोलते हैं कुछ कुछ मुखमंदम बहाल में चोरी और करते हैं कुछ कुछ। तो कलयुग का प्रभाव क्या है, विभद्र रुचि, सब लोग जो है उल्टा हो गया और माया का प्रभाव में जो है एकदम माया चपते रोरे ना हबुदुबुदुबु भाई भक्ति धूप गए सब माया में। तो हमको कौन सा कवच चाहिए, भगवान का कवच चाहिए। और प्रभुपाद जी बताते हैं भगवान के कवच मतलब बोलते रहे अक्षर तो सब लोग बोलते हैं, लिप्स ओट, और 20 साल के बाद बड़ा बड़ा ओट हो जाता है, जीम ओट का जीम होता है, हृदय से नहीं बोलते हैं लिप से होते ना ओत से करते हैं। लेकिन हमारा उद्देश्य क्या है, वो हृदय में ये प्रवेश होना चाहिए मंत्र अर्था। और ये कैसे आते हैं हमको, गुरु द्वारा। तो भगवान और भगवान का भक्त हम लोग भाव एक ही है, लेकिन हमने माया माया दास माया जाना। मैं अभी प्रभुपाद जी का लेटर पढ़ा एक अधिकारी के लिए, वो लिख रहे थे आजकल वो हरिजाना आंदोलन, महात्मा गांधी जी के जो हरिजाना आंदोलन अभी आगे चलना चाहिए, लेकिन हरिजान लोगों के जो व्यक्ति जो भगवान का हरि का जान है उसको आंदोलन करवाना चाहिए, सम्मान देना चाहिए उसको। तो हम लोग क्यों कहते हैं भगवान और भक्ता एक साथ होना चाहिए, एक साथ मतलब क्या है, प्रभुपाद जी बताते हैं भागवतम में, भगवान का इच्छा और हमारा इच्छा एक ही होना चाहिए। ऐसा नहीं जो लिंग हो गया ओम निराकार गया बेचारा रोशनी में, कहा गया पता नहीं न रहेगा बस न बचेगा बासुरी गया
नहीं ये गलत है. लोग ज्यादा से ज्यादा लोग भारत में जानते हैं मोक्ष. मोक्ष की बात क्या करेंगे, पता नहीं क्या करेंगे. मोक्ष गया. मोक्ष के बाद ही असली काम शुरू हो जाता है और वही हम लोगों को पता ही नहीं है. हम लोग बोलते हैं ए बी सी डी ना, एम बिहेवियर कैरेक्टर डिसिप्लिन. उद्देश्य ही पता ही नहीं है. हिज ग्रेस इंद्र प्रभु बताता था हमको. वो बोला अगर आपका आंख उद्देश्य दिखाई नहीं देते हैं तो पेड़ कैसे पहुंचा देगा उधर. इफ योर आईज कैनॉट सी द गोल हाउ यू कैन एक्सपेक्ट द लेग्स टू रीच देयर. इसलिए पहले लोगों को जो है उद्देश्य, हमारे जीवन का उद्देश्य प्रेम पुमार्थम अहम, ये उद्देश्य तो हमको समझना चाहिए. जो भगवान और जीवा, भगवान के जो इच्छा होता है और इच्छा का वही इच्छा होना चाहिए, उसको कहते हैं मर्जिंग इन द लॉर्ड मीन्स टू हैव द सेम डिजायर्स एज द लॉर्ड. उसका सेम वही इच्छा होना चाहिए जो भगवान का इच्छा है. कृष्ण मनोभीष्टा और कृष्ण जी का प्रतिनिधि गुरु. गुरु का प्रतिनिधि जो है मतलब कौन शिष्य होता है. तो हमारा उद्देश्य वास्तव में यस्यादिवे तथा गुरौ तस्येत कथिना ह्यर्थः प्रकाशन्ति महात्मनः. एक बार श्रील प्रभुपाद जी पूछा अपने शिष्य उनसे सबसे सर्वोत्तम श्लोक शास्त्र का कौन सा है. सब लोग बहुत श्लोक मार दिया, सर्वधर्मान परित्यजन भवित ग्रह्यम इंद्रिया, क्या क्या श्लोक बताया. लेकिन प्रभुपाद जी बोला वो तो जरूरी श्लोक है लेकिन सर्वश्रेष्ठ श्लोक यस्यादिवे तथा गुरौ तस्येत कथिना ह्यर्थः प्रकाशन्ति महात्मनः. जो गुरु का और कृष्ण जी का इच्छा समझ गया उसको कहते गुरु मनोभीष्टा. गुरु का मन समझना चाहिए, कृष्ण जी का मन समझना चाहिए और वो ही करना है. एक साधु वृंदावन में गोवर्धन में, मेरा पुराना दोस्त बद्रिका आश्रम से पुराना दोस्त, मैं उनको मिला 25 साल पहले बद्रिका आश्रम में. बहुत बड़ा त्यागी वैरागी बाबा, वास्तव में बाबा बहुत सेवा करते हैं वृंदावन में लोगों को. तो मैं उनसे मिलते रहता हूँ. एक बार पहला बार 25 साल बद्रिका आश्रम में मिल गया तो उन्होंने मैं अभी बताया, मिला उसको बोला हाँ पत्री जी आपको पता है मेरा क्या उद्देश्य क्या. मैं रोज जब उठता हूँ मैं जाप करता हूँ हरे कृष्ण और उसके बाद मैं ऐसा अपना अंटेना, उनके पास बड़ा अंटेना लंबा लंबा हाँ मैं एक बार, समय कम है बताया गया आपको कहानी. मैं बद्रिकाश्रम में एक गुफा में पहुंच गया एकदम, एक त्यागी वैराशी गंगदस भारती बाबा, बहुत लंबा लंबा बाल कपाल उसका, गुफा में बैठे कितने 50 साल बैठे हैं उधर गुफा में. मैं उधर गया था और उनसे पूछा बाबा, लंबा कहानी मैं संक्षिप्त में बताता हूँ. पूरा दिन लगा मेरे को, बहुत भूख लगा मेरे को. पहुँच गया बैठा था उसमें. अब मैं पूछा बस मेरे पास 5 मिनट है, जल्दी वापस आना है मेरे को. बाबा आपका अनुभव क्या है जीवन का, पूरा जीवन का जो 50 साल बैठ रहे हो आपका अनुभव क्या है. तो उनके पास एक कार्तिकेय का मूर्ति था गुफा में, कार्तिकेय का मूर्ति और कार्तिकेय का मुख में एक छोटा सा कृष्ण जी था. उन्होंने पूरा अंगुला दिखाया, ये कृष्ण जी मेरा अनुभव है. बोलो हरी बोल मधुमा की झोल, हाँ युवती मती कोल, बोलो हरी बोल हरी बोल. हरी बोल सुपर, जो आपको 50 साल लगा मेरे को प्रभुपाद जी 5 मिनट में सिखाया. बताइए तो एक उदार है वो बद्रिका आश्रम के जो है साधु, वो रथकुंड में और भगवर्धन में कहाँ कहाँ मिलते हैं उनसे. तो बोलते मैं रोज बैठता हूँ और भगवान की इच्छा समझने के लिए कोशिश करता हूँ. भगवान का क्या इच्छा है, क्या इच्छा है भगवान का. और जब पकड़ लेता हूँ उनका इच्छा तुरंत करने के लिए, तुरंत आज ही करता हूँ उनका इच्छा, क्योंकि अगर मैं नहीं पकड़ लूंगा तो कोई दूसरा करेगा. इसलिए मेरा कर्तव्य रोज उनका इच्छा समझना और तुरंत उसको पूरा करना, क्योंकि अगर मैं नहीं पकड़ लूंगा तो कोई दूसरा करेगा. मैं निमित्त होना चाहता हूं भगवान का, इसलिए मैं भक्तों को सेवा करता हूं. अच्छा पॉइंट, मेरे को अच्छा लगा. हमको समझना श्री चैतन्य मनोभीष्टम स्थपितम ये न भूतलय, गुरु मनोभीष्टम, गुरु क्या चाहते हैं. लेकिन आजकल लोग बहुत चलग हो गया, सब बहुत IIT MBBS PhD तंत्री मंत्री कहा. गुरु महाराज कौन सा सेवा करूं, गो फॉर बुक डिस्ट्रीब्यूशन. रॉन्ग गेस गुरु महाराज, ट्राई अगेन. गुरु महाराज फिर कोशिश कीजिए. गुरु महाराज फिर कोशिश कीजिए. कौन सा सेवा, किचन में सेवा करो, फिर गलत और ट्राई कीजिए.
क्योंकि हम लोग चाहते हैं जो हम लोग चाहते हैं, जो गुरु चाहते हैं नहीं चाहते हैं, यही सीक्रेट है जो हमारा चाहना, जैसे कृष्ण जी के चाहना। और अगर भगवान को इच्छा है तुम नरक चले जाओ, यस सर, मजा आएगा नरक में। ये गोपी भाव है, गोपी भाव यही है। अगर हमको नरक जाना है, हमको धूल ले लीजिए प्रभु, उनके पास दर्द है ना, तो हमको कुछ क्या चाहिए, चरण का धूल कोई बात नहीं, कितना 1-2 किलो कितना चाहिए ले लो, लेकिन तुम नरक जाओगे कोई बात नहीं, हम नरक जाने के तैयार है। मजाक उड़ाना आसानी है, आप थोड़ा स्वाहा मानस देह गेह जो किचु मोरे और पिलु तो आप दे नंद किशोर इतावन जन्म साफल्यम दिहिनाम इह देहीशु प्रणय अर्थैर धिया वाचा श्रिय सचरणम सदा। समर्पित करना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए यह हमारा उद्देश्य है। बहुत उत्साह, बहुत अच्छा है, लेकिन बाद में 20 साल के बाद बात करते हैं, मिलते हैं आपसे, और 30 साल के बाद फिर मिलेंगे, देखते हैं कौन बच गया। बहुत जरूरी है, इसलिए बहुत सारे लोग भगवान बुलाते हैं, लेकिन सा महात्मा सुदुर्लभा एको चंद्रा तमोहंती नचा तरा सहस्रशाह। चंद्रमा एक ही है, तारा तो हजारों हजारों है। धन संपत्ति घर में आवे जय जगदीश हरि, आते रहते हैं लोग। क्या आप थोड़ा कभी कभी बैठे तो चुपचाप बैठे दिखते रहो तमाशा, क्या लोग आते हैं, क्या नाटक करते हैं, क्या क्या, और आज बोलते हैं प्रभु प्रभु ऐसा मेरे को ये चाहिए वो चाहिए ये चाहिए वो चाहिए, भूल गया ये भी चाहिए। एक आदमी आ गया मंदिर में और भगवान के पास, इधर राधा प्रसाद जी के मंदिर में, हे प्रभु बहुत परिस्थिति गंभीर परिस्थिति है, पैसा है ही नहीं घर में, मेरे को 1 लाख चाहिए प्रभु, 1 लाख बस, 1 लाख मैं वचन देता हूँ, वचन वचन, ठीक है प्रभु प्रसाद जी, मैं अगर 1 लाख मिल गया तो 50,000 आपका गुंडे में इधर इस्कॉन मंदिर में डाल देता हूँ, पक्का गारंटी, ठीक है ठीक है बराबर। दूसरा दिन उनको जो लॉटरी टिकट मिल गया, लॉटरी टिकट, और 50,000 की 50,000 कैश मिल गया उनको, वाह, फिर मंदिर में गया, मंदिर में आ गया, बोला प्रभु मैं जानता था आप बुद्धिमान हैं, लेकिन इतना बुद्धिमान मेरे को मालूम नहीं था, आप अपना 50,000 शुरू से ही ले लिया है क्या। इतना बुद्धिमान लोगों के पास देने का भाव है ही नहीं। इंग्लिश में बोलते हैं ना गॉड गिव्स एंड फॉरगिव्स एंड मैन गेट एंड फॉरगेट्स। बहुत जल्दी भूल जाते हैं हम लोग, कलयुग में 3 चीज भूल जाते हैं ना, दिमाग चोटा, हाँ प्रयीन अल्पायुषा, बहुत छोटा सा दिमाग भी छोटा होता है, गोल्डन फिश जैसा ना, 2 सेकंड का उनका स्मरण होता है, जैसे शिष्य का जो है वो एक्वेरियम होने से बुम वापस जब जा रहे वो भूल गया, बुम वापस जा रहे वो उसको भूल गया, इसलिए उनको लग रहा है वो सदैव 1,000 साल तक आगे आगे जा रहे हैं, लगता है उनको कोई बाधा है ही नहीं मेरे पास। 3 चीज भूल जाते हैं हम लोग, मैं तो भूल जाता हूँ, मैं तो एक टेलीफोन नंबर भूल जाता हूँ, 3 चीज, दूसरा ये एक लोगों का नाम भूल जाता हूँ, और तीसरा चीज मैं भूल गया। ये जोग है बहुत चुन लोग टेलीफोन नंबर, आपका नंबर क्या है, 9A लिखता हूँ। छोटा सा, और आजकल तो बिल्कुल मेमोरी बिल्कुल कम हो गया, इसलिए हमको समझना चाहिए, एक चीज समझना चाहिए, गुरु का आदेश क्या है, सर यस सर, मनमानी नहीं करना चाहिए। गुरु बोलते हैं मेरे को 1 गिलास पानी लेके आओ, और शिष्य बहुत चला क्योंकि आई थी पानी से तो दूध अच्छा है, और दूध से खीर फर्स्ट क्लास, गुरु महाराज बहुत थोड़ा कमजोर है, उसको थोड़ा खीर चाहिए ना, तब शरीर स्वस्थ होगा। गुरु महाराज छोड़ दीजिए पानी, खीर ले लीजिए, तू पागल, मेरे को तिलक लगाने के लिए पानी चाहिए। क्योंकि हम लोग बहुत अपना अपना दिमाग लगाते हैं बीच में, लेकिन क्या क्या प्लान है भगवान का समझते ही नहीं हम लोग, इसीलिए जो है, इसीलिए अगर हम लोग भालो ना भालो मत्र सेवा कोरी,
हमको ऐसा करना चाहिए, हमको बस जो गुरु आज्ञा दे दिया यस सर, नरक जाने हैं पता नहीं कहाँ है, जीपीएस है आपके पास, नरक है कहाँ, जीपीएस समझ रहे ना गाड़ी में, 300 meters टर्न राइट, है ना, हमारा पास भी जीपीएस है पता है, गुरु परंपरा सिस्टम जीपीएस, ये असली जीपीएस, गुरु परंपरा सिस्टम, ये जीपीएस है। महाजनो ही ना गता सपंत, जो महाजन ने किया, बहुत बड़ा लोग जैसे शिल प्रभु, हमको तो एक महाजन पर्याप्त है, शिल प्रभुपाद आदेश तो खुल करके बताया, भक्तान सरस्वती सबको ओपन ऑर्डर यार देहा तरह का कृष्ण उपदेश, लेकिन प्रभुपाद जी ने किया, कोई भी नहीं कर सकते हैं जो प्रभुपाद जी ने किया, क्योंकि कर चुका है हो गया हमारा इतिहास, तो बस चमचा खाने के समय चाहिए ना, तो हो गया होगा, दूसरा भी कोई करना चाहते सॉरी इतिहास गया, अभी हो गया काम। उसी प्रकार जो है भगवान कहते हैं अर्जुन के, अर्जुन तुम मेरा निमित्त हो जाओ, निमित्त मात्र आप मेरा निमित्त, इसलिए तुम गुरु का आदेश पालन करो और निमित्त हो जाओ, चाहे जीवन आहुति क्यों नहीं करना चाहिए, ये स्वाहा अर्थात क्या होगा, ये होगा बहुत फल मिलेगा आपको, लेकिन माफल ये शुक नाम, उसी फल को मत खाइए, आप मेरा निमित्त केवल। भारत में जब शिला प्रभुपाद जी पहली बार भारत में आ गया, केवल 20 इंडियन था, 5,500 विदेशी शिष्य था प्रभुपाद जी का, और इंडियन केवल 20, वो भी 15 विदेश में बना हुआ है, हमारा केवल हिज होलीनेस गोपाल कृष्ण महाराज और जयप्रक महाराज इसी आज्ञा को जो है आगे निवाहन किया पूरा सिर पे। अभी कितने इंडियंस हैं देखिए, असीमित है, चैतन्य महाप्रभु गंगा जी का सीमा थोड़ा बदल गया, विदेश से भारत में आ गया धारा, अभी कितना कितना मंदिर, कितना भक्त लोग, इसी मोख जो है भूलना मत, इसी स्नान करना चाहिए, उसी नदी का जो है चैतन्य महाप्रभु का कृपा का जो धारा होता है उसी स्नान करना चाहिए। जिन खोजा तीन पैया गहरी पानी पेट, किच्चू नहीं पाए बैठे किनारे बेट, जिन खोजा तीन पैया, जो तब उनको जो है अनुभव मोती मिलेगा, कृष्ण भावनामृत का अनुभव मिलेगा, जो रिस्क लेते हैं, जो चुनौती स्वीकार करते हैं और पानी में जाते हैं, किच्चू नहीं पाए बैठे किनारे बेट। अगर हम लोग चुपचाप बैठेंगे हमारे मुश्किल है, मंदिर में चौपन भोग मिलता है सब ठीक है, शांति शांति, इसलिए मेरे को बाहर नहीं जाना है, बहुत सारे जीव नरक जा रहे हैं, संसार इनम करुणा, यहाँ करुणा होना चाहिए। लेकिन प्रभुपाद जी ने बोला फर्स्ट ड्रेस देन एड्रेस, अपना आचरित जीवेरी सिखाओ, इसलिए यो युद्ध का बेस जैसा कैंप, सैनिक लोगों को तैयारी करने के लिए राधा पर्थ सरथी, भगवत जो है ऑफिस में एसी रूम में नहीं बताया गया है, युद्ध क्षेत्र में बताया गया है। इसी प्रकार जो है ये प्रभुपाद जी ने बोला ये माया के लिए चुनौती है, इसलिए हमको कवच चाहिए सुरक्षा के लिए, सैनिक बिना बंदूक कौन सा सैनिक है। हम लोग एक बार सेमिनार दे दिया इंग्लिश में, शील्ड एंड सोर्ड, भगवान का हाथ में शील्ड एंड सोर्ड है ना, दहाड़ तलवार पढ़ा ना पहला श्लोक, भगवान के पास हाथ में जो है वो प्रकट हो गया, और उनके पास जो है एक रस्सी है, एक ढाल है, एक तलवार है, बहुत आठ हाथ में। तो शील्ड मतलब आप लिख लीजिएगा, स्मरण कर लीजिएगा, शील्ड मीन्स श्रद्धा, होली नेम, इंटेलिजेंस, एंथुजियाज्म, लव एंड डिसिप्लिन, ये शील्ड है। श्रद्धा फेथ, श्रद्धा अनुसारी भक्ति अधिकारी, मंत्र तो सब लोग बोलते हैं लेकिन गुरु का आदेश के प्रति और कृष्ण जी के प्रति कितना श्रद्धा हमारे पास है। सुखृद निश्चय कृष्ण भक्ति कार्य सर्वकर्म कृत होए, ऐसे पक्का होना चाहिए श्रद्धा। लेकिन हरे कृष्ण तू पागल, हरे कृष्ण होंगे फिर चले गया माया में, हमको संग चाहिए, श्रद्धा, होली नेम, नमो चिंतामणि रूपम चैतन्य रास विग्रह, नित्य शुद्ध पूर्ण मुक्त अभिन्नतम नाम नामिने, भगवान का नाम। उसके बाद इंटेलिजेंस, बुद्धि, ददामि बुद्धि योगम तम, इंटेलिजेंस चाहिए, बुद्धि चाहिए, बुद्धिम यस्या बलम तस्या, थोड़ा
दिमाग आकाश में ठीक है, पैर जमीन में होना चाहिए, प्रैक्टिकल होना चाहिए. 1, 4, 1 श्लोक, होमवर्क फॉर यू. अभी चर्चा नहीं करना है. पहला स्कंद अध्याय 4 श्लोक संख्या 1. प्रभुपाद जी बता रहे हैं अपना अनुभव क्या चीज है. रियलाइजेशन, व्हाट इज दिस रियल, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रियलाइजेशन. जो हमको वो ज्ञान जो हमको परंपरा से मिला, कैसे उसको पैकेज करके आधुनिक समाज में प्रचार करना. अगर अपना अनुभव से प्रचार नहीं करेंगे तो कुछ फल नहीं होगा. पर लीजिएगा, हमको पुराना आचार्य को कम नहीं करना चाहिए, कोई नया नया अर्थ मत निकालना, लेकिन ऐसा पैकेज करना चाहिए, काल देश पात्र के अनुसार उसको प्रेजेंट करना चाहिए जो लोग समझ सके. हाँ, इंटेलिजेंस, एंथ्यूजियाज्म, उत्साह, निश्चय, धैर्य, एंथ्यूजियाज्म, लव, प्रेम, प्रीतिपूर्वकम लव एंड डी डिसिप्लिन, अनुशासन पक्का होना चाहिए. और सोर्ड, सोर्ड तलवार, शास्त्र, विल पावर, दृढ़ता, निश्चय, विल पावर, ऑप्टिमिज्म, सकारात्मक भाव, रिलेशनशिप, संबंध. इथा तो बहुत हो सकता है, बहुत दीवार जैसे लग रहा है, लेकिन बीच में मसाला नहीं हुआ तो फिर धक्का मारो, घर का न घाट का. बहुत देखा हम लोग, हमको संख्या संबंध भी चाहिए. ददाति प्रतिगृहणति गुह्यमचति पृच्छति भुङ्क्ते भुजयति चैवात् सद्विधि प्रतिलक्षणम्. प्रेम चाहिए भक्तों के बीच में. और डी सोर्ड, डी मतलब दस्त, पदरजोभिषेकम निष्किंचनानम नवरिनिरय, दस्त फ्रॉम लोटस फीट ऑफ वैष्णवस, भक्तों के चरण का धूल चाहिए. और ब्रज धाम का जो है, और मायापुर धाम का, परम धाम, भगवान का धाम का धूल चाहिए सिर पे. और भक्तों के जो है धूल क्या है, उनका आदेश है, गुरु के चरण का धूल, उनका आदेश सिर पे रखना चाहिए. तो अंत में हम लोग ये प्रार्थना करते हैं, आज अगर हम लोग ये भाव स्वीकार कर लें, जो हम ये कवच लगावे, इनका नाम ओम केशवाय नमो नमः हवाय नमः. प्रभुपाद जी इस कलयुग में बहुत आसानी कवच बना दिया, बहुत ही आसानी बना दिया. कौन सा कवच? इति शुदा शकानम नम कलिकल्माशनासनम, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. और अनुभव मैं अंत में समय तरह दो मिनट और लेता हूँ. प्रैक्टिकल बात, हमारे साथ भी बहुत अनुभव हो गए जीवन में, कहानी हो, क्योंकि हम लोग क्यों इसी आंदोलन में जोड़ दिया, अपना जीवन समर्पित कर दिया. क्यों? कुछ ना कुछ तो अनुभव तो होगा होगा, अन्यथा तो दिखावा किसके लिए करेंगे. दिखावा एक दिन एक आदमी को, हाँ, दो दिन दो, लेकिन सब समय सबको तो दिखावा थोड़ी करना है. एक बार मैं, हमको गुरु महाराज आदेश दे दिया नेपाल जाने का. कहानी बताऊं आपको? प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल, भगवान को देखकर याद आ गया कहानी. उस समय जो है 2002 का काम है, मतलब बाद है. तो हम लोग उसमें गए था, उसमें बहुत कतरा माओइस्ट, बहुत झगड़ा था, युद्ध था, सुना था, जानते होंगे ना, पूरा एकदम मुर्दाबाद मुर्दाबाद, बहुत युद्ध था माओइस्ट, पूरा एकदम युद्ध था. लोगों को मार देता था, ब्राह्मण लोगों को उड़ा देता था, बस बॉम्ब. उस समय हमको प्रवेश करना था, और हम लोग दिल्ली से हम लोग बस में गए था, हमारा अपना बस खरीद लिया हम लोग, और दिल्ली से गया मायापुर, मायापुर से हम लोग गया ककरबीता. हाँ, उसमें गोरखपुर ककरबीता जो है बॉर्डर, नहीं गोरखपुर नहीं, ककरबीता बॉर्डर था उसमें बंगाल से. और बाद में जो है गए था, तो हम गए था उसी पहला दिन जो है, हम बड़ा ट्रक गाड़ी हमको टुक कर दिया, जो है एक्सीडेंट करवा दिया, और हमारा बस जो है पूरा पहाड़ से गिर गया. बाप रे बाप, जब पहला बार हमारा बस पलक गया, मैं आगे बैठा था, भगवान की कृपा से बेल्ट लगा हुआ था, जब पहले गाड़ी तब मैं सोचा, पहला विचार आया, बाबरी नया गाड़ी. भगवान को स्मरण करना आसानी नहीं है, नया गाड़ी है. बक्कर खरीद लिया हम लोग, नारी नया मर्सिडीज बेंज सुपर, 6 ब्रह्मचारी बैठे हैं, पूरा किताब, ठाकुर जी, हारमोनियम, सब कुछ
आप प्रचार करेंगे और माया स्वागत है. और जब उल्टा पलकने लगा तब मैं से बाबरी बाबरी सीताराम कृष्णा कृष्णा सब चिल्लाने लगा कृष्णा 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 बस खत्म डॉट कॉम. गाड़ी उस दिन के बाद मैं गाड़ी कभी दिखाई नहीं, फेंकना पड़ा गाड़ी. और बाद में हम लोग शुरू किया माइनस में, कोई आदमी दो पैर टूट गया, कोई ये तोड़ गया, भाई बाप रे भाई तो खतरनाक चुनौती. अब शुरुआत करना कैसे, धीरे धीरे पहुंच गया. और बाद में हम लोग प्रचार किया था तो सारे आतंकवादी आने लगा, हमको चुनौती देने लगा. एक आदमी मेरे पास आ गया बंदूक लेकर के, मेरे को 15 लाख चाहिए समझा, डॉलर डॉलर दे दो. मैं सोचा कहाँ से डॉलर, मैं तो विक्रम दादा तो मैं प्रधानमंत्री का पुत्र नहीं हूँ, मैं बेल मेरा बाप गाय मेरा माता कुछ नहीं आता. और बाद में वो लोग गया था, वो गया था कहाँ गया था, मंदिर में गया था चुनौती देने के लिए. बोला तुम हमको डॉलर चाहिए, हमको जो है वो थोड़ा अकाउंट दिखाओ आपका. वो हाँ आतंकवादी लोग आया, उसमें एक बहुत बड़ा कराटे क्लब था, कराटे क्लब, वो 40 कराटे शिष्य आ गया उनके साथ. और हमारा ब्रह्मचारी को पिता ही किया, इसलिए हम लोग बोलते हैं ब्रह्मचारी को ताकत होना चाहिए. हम अच्छा ब्रह्मचारी से ब्रह्मचारी के पास आएंगे तब धर्म कैसे सुरक्षा करेंगे आप, इसलिए उर गया ब्रह्मचारी. हम लोग बोलते हैं ना ये खेल जो है ना, वो खेल होते हैं ना कबड्डी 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 कबड्डी, पता है ना, जो सोच लेते हैं कबड्डी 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 तब जा सकते हैं ना. लेकिन उनके पास वो आपका दुश्मन जो उसको खींचने के लिए मौका होगा, लेकिन कबड्डी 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 उसको इधर वापस खींचना पड़ेगा ना. तो वो उसमें जब बाहर जाते हैं बहुत दुश्मन है, बुरा नजर वाला तेरा मुख काला, बहुत सारे होता है उधर. तो इसलिए हमको हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम, तो लोग पकड़ लेते हैं और बाद में मंदिर में लेके आना. अगर हमारे पास बिल्कुल एकदम हवा कम है और गया वो गया बेचारा प्रेम से गया. लेकिन जब जो है उसके पास बोल हरे कृष्ण हरे कृष्ण, वो गया था पकड़ा, तुम पागल है पागल, हाँ पागल, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, सब लोग मच्छर जैसा पकड़ो पकड़ो तुम पा, हाँ अब मैं पागल हूँ पकड़ो, हमार गुरु हमार मूर्ख हो देख को कोरे ऐसा सा. फिर बैटरी चार्ज हो गया, फिर बाहर जाना है. लेकिन जो सत्संग नहीं करते हैं, भागवतम नहीं सुनते, जाप नहीं करते हैं. मैं बोलता हूँ कहानी, एक भक्त जाप करता था और अंतकाल में जो है वो बैठे बैठे करता था, तो एक दबर कौन है दरवाजा खोल दिया, उसमें 3 यमदूत था जो सो गया वो उसके लिए. 3 यमदूत आ गया, भाई दिमाग खराब हो गया, दिमाग बहुत भयानक हो गया है भाई, क्यों आया, हाँ ये एड्रेस चित्रगुप्त ये एड्रेस दे दिया. तो मेरे पास टीलग है, देखिए टीलग है जप माला, देखिए ये मेरे पास है, गुरु महाराज दे दिया मेरे को ये लकड़ी का, देखिए. बोला नहीं नहीं ये तो सही एड्रेस यही है, मेरा नाम स्निक, उसका हीरी और इसका ब्रूम, 3 हम लोग. अब हमको पूरा जीवन पुकार करता था बहुत जल्दी में था, थोड़ा किसका हम लोग पकार करते हैं. ऐसा नहीं है जो तिलक लगाने से भक्त थोड़ी होता है, हमको हृदय भी लगाना चाहिए. तो उसको जो है ना बहुत सारे भक्ति करता था, लेकिन बाद में चुनौती दिया ब्रह्मचर्य लोगों को, पिताई करने लगा कराटे वाले लोग. और इतना हम लोग दूसरा सेंटर खोल दिया डाउन टाउन में भी, हम सेंटर, एक आदमी मेरे को बिजनेस कॉम्प्लेक्स दान दे दिया, 10 रुपये नहीं बिजनेस कॉम्प्लेक्स. मैं अंतर्राष्ट्रीय भिखारी हूँ ना, मैं आई एम टैक्स कलेक्टर, आई एम नॉट जस्ट बेगर. हमारा पिताजी लक्ष्मीपति है, महालक्ष्मी राधा रानी. हमारा पिताजी गरीब नहीं है, हम लोग सस्ता कमा रास्ते में नहीं है, हमारा पिताजी पूरा ब्रह्मांड का मालिक है. ऐसा हमको गर्व होना चाहिए, पक्का तिलक, हाँ हरे कृष्ण हो गया, हाँ हरे कृष्ण हो गया हम लोग ऐसा. विश्वास होना चाहिए यार. कलकत्ता में, कलकत्ता और दो मेंस हैं, कलकत्ता में एक कारखाना था, कारखाना,
और शिखर क्या नाम है, सब हिंदू लोग करता था, बंगाली सब लोग हरी बोल हरी बोल हरी बोल हरी बोल सब पूरा बोलता था, उसको धोती सारी तिलक लगा के। लेकिन मालिक भी हिंदू था, लेकिन एक दिन उसको अंग्रेजी का जमाना था, वो अंग्रेजी लोग मुस्लिम को मालिक को लगा दिया, उसको कहीं दूसरी जगह में शिफ्ट कर दिया। तो जब मुस्लिम मालिक हो गया तो उन्होंने बोला, हाई ये कोई मंदिर मस्जिद नहीं है, ये तिलक सिलक सब न मत लगाना, जो कल से जो तिलक लगाएगा वो मेरा कारखाना में काम नहीं करेगा, फायर हो जाएगा, इधर काम बेरोजगारी होगा उसका। सब तो भावित हो गया, भाई अगर तिलक लगाने से जो हमको बेरोजगारी हो जाएगा तो फिर क्या। सब लोग साफ कर दिया, पैंट शर्ट लगा दिया, खुद बिजनेस कपड़ा लगा दिया, पूरा आ गया। तो वो मुस्लिम मालिक सबको लाइन लगा दिया, लाइन लाइन लगा दिया और सबको देख रहे हैं, किसी की पास तिलक नहीं है, केवल एक आदमी इस्तोफ कैलाश से आदमी आ गया। इतना बड़ा नया नया धोती खरीद लिया वृंदावन में, लोई बाजार में नया, वो भी आयरन कर लिया पूरा, और तिलक बिल्कुल विशेष तिलक लगा दिया, दोगुन बड़ा ऐसा कर दिया। तब उसको जो है मुस्लिम आश्चर्यचकित हो गए, भाई ये कैसे हिम्मत उनका, मेरे सामने ऐसा तिलक लगा दिया, इधर आओ इधर आओ इधर खड़े हो जाओ, सबके सामने खड़े कर दिया उसको, तुम मेरा कारखाना में आज से तिलक लगाओ और धोती लगा सकते हैं, क्योंकि आप पक्का भागता है, सब बाकी नकली है, आप पक्का तुम पक्का भागता है, बाकी सब लफड़ा है। भगवान कभी कभी ऐसे परीक्षा लेते हैं ना, बालो ना बालो मात्र सेवा कोरी सुहृदय निश्चय। तो ऐसा हो गया, होगा झगड़ा करने लगा, हमको आदमी जो है बिजनेस कॉम्प्लेक्स दे दिया, हमको उसमें विद्यालय खोल दिया युवा लोगों के लिए, उसका नाम वीजा रखा, वीजा। आजकल तो सब लोग विदेश जाते हैं ना, दुबई ऑस्ट्रेलिया जापान, गो टू स्टडी टू ऑस्ट्रेलिया टू जापान जाते, और ऑस्ट्रेलिया में क्या लिखते हैं एयरपोर्ट में, गो टू एंजॉय टू नेपाल, और नेपाल में गो टू ऑस्ट्रेलिया, सबको उल्लू बना रहे हैं इसको, वहां से इधर उधर से। By the way, man is fool. When it's hot, he wants cool. When it's cool, he wants hot. He always wants what is not. हमेशा घूमते रहे, घुमा रहे, उलूलू बना रहे सबको, वहां से इधर उधर से इधर उधर से, कहीं कोई मन से दुखी, कोई तन से दुखी, कोई धन बिना उदास, थोड़ा थोड़ा सब दुखी, सुखी रदा प्रतसार्थी का दास, केवल सुखी है, सब दुखी है, सब माया का पसाल, माया का स्टोर में जो है कस्टमर है ना, कस्टमर सब लोग माया का जो है, माया का जंजाल में कस्टमर है, और कस्टमर कौन कौन है मालूम है, जो कष्ट कष्ट मरते हैं वो कस्टमर है, और सब लोग परेशान है, चाहे जीरो चाहे हीरो सब लोग। इसीलिए भक्तों को जो है गर्व होना चाहिए, हमारा पक्का। तो वो लोग आ गया, सताया, बहुत परेशान कर दिया, तो हम लोग को वीजा आध्यात्मिक अकेडमी खोल दिया उसमें। तो हम लोग कठमांडू में बैठा था, हमारा मंदिर थोड़ा बुदेलखंड में थोड़ा आगे, थोड़ा पहाड़ में। तो वो उधर से, तो हम उधर युवा लोगों को बेच दिया, उसके नया अध्यक्ष हो गया। तो मेरे को फोन किया, पत्री प्रभु खतरा भाई, पत्री प्रभु बचाओ, क्या हो गया। वो लोग कराटे वाले लोग आ गया, बहुत पिटाई किया, और बोला कल तुम अगर हमको ये नहीं करोगे, जहाँ हम लोग पैसा नहीं दोगे और हमको पूरा अपना अकाउंट नहीं दोगे, हम मंदिर में तो बम लगाएंगे या तो आग लगाएंगे, बताओ क्या चाहिए तुमको। बहुत सारे मंदिर, बुद्धिस्ट मंदिर क्या क्या उड़ा दिया, बहुत सारे लोगों को मार दिया, ये कोई मजाक नहीं था, बच्चों का खेल नहीं था, रियल था, क्या क्या हल्ला हल्ला था, कर्फ्यू 25 दिन कर्फ्यू था। तो बहुत घबरा गया सब लोग, प्रभु जी क्या करें। तो हमारे पास एक भक्त, हाँ मधवेंद्रपुरी प्रभु फ्रॉम फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हमको एक मूर्ति दे दिया, उग्रेंद्र सिंह है जो हमारा मायापुर का, उग्रेंद्र सिंह है, तो हमको मूर्ति दे दिया छोटा सा, क्योंकि उनको कोई किसी ने परिवार में गिफ्ट दे दिया विवाह के समय, जो है उनको मूर्ति उग्रेंद्र सिंह का दे दिया, एक साल के बाद उनका डाइवोर्स हो गया। तब उन्होंने बोला भाई पर पत्री प्रभु हमारा दोस्त है, पत्री प्रभु आप उसको ले लीजिए ना कि रुपया, फिर दोबारा विवाह करना मेरे को ये नहीं चाहिए, घर में रहेंगे तो न रहेगा बस, ना बचेगा बस, सॉरी बहुत गुस्से में है, आप ले लीजिए, आप घूमते पानी राम तो योगी, आप ले लीजिए उसको। मैं ले लिया और कठमांडू में रखा हम लोग, और तब जब ये खतरा हो गया तो मैं बोला भाई देखो
करूँ क्या? मैं बोला उसका मारा भागता था, सुनो एक काम करो, कल प्रभु जी कल आने वाला है या बम लगाएगा क्या क्या लीला करेगा पता नहीं। तो बोला तुम एक काम करो, तुम नरसिंह भगवान को पूजा करो, कवच कवच नारायण कवच लगाओ। ओम नमो भगवते श्री महानृसिंहाय दंस्त्राक्रलवदनाय घोर रूपया वज्रानखाय ज्वालमलिने मम विघ्नं पचा पचा मम भयं बिंदी बिंदी मम शत्रुन् विद्रावय विद्रावय मम रिष्ठं प्रबंजया प्रबंजया छता छता हना हना छिंदी छिंदी मम अभीष्टं पूरय पूरय मम रक्षा रक्षा हम स्वाहा। ओम नमो भगवते नरसिंहाय नमस्ते चाविभाव वज्रनखा वज्रदंस्त्रा कर्माशयं रंदया रंदया तमो ग्रसा ग्रसा ओम स्वाहा अभयम अभयमात्मनि भूषमो श्रहुं। पूरा रात हम लोग पूजा किया था उसको, क्या करे हे हे प्रभु हरि बोल, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे ना कोई जब प्रेम का मामला सब हरि बोल हरि बोल हरि बोल, जब कतरा आ जाता है कृष्ण कृष्ण तुरंत स्निक स्निक हिरी हिरी तुरंत करते हैं लोग, ईमानदार भाव से करते हैं लोग, क्योंकि कोई मजाक थोड़ी है। तो किया और दूसरा दिन मैं भी चिंतित था पूरा, मैं तो जीबीसी को फोन किया, भाई महाराज देखिए क्या लफड़ा कुछ होने वाला है, हमको कोई निश्चित नहीं है, चिंतन था। कल सुबह फोन आया, प्रभु जी प्रभु हरि बोल, जिद हो गया हमारा। क्या हुआ बताइए? वो जो जो बड़ा बड़ा अध्यक्ष था करते वाला मास्टर, जो उनके पास हजारों शिष्य था, वो मंदिर में उनको पता नहीं क्या हुआ, मतलब दूसरा दिन गया था, वो जो दिन जो आने वाला था बम लगाने के लिए, दूसरा दिन उनके पास दर्द थोड़ा प्रॉब्लम हो गया। वो हॉस्पिटल में गया था उसको फीलिंग करने के चेक करने के लिए, उनका हार्ट अटैक हो गया, मर गया। ये तो खतरनाक लोग हैं। उस दिन से कोई परेशानी परेशान कोई नहीं करते हमको। नृसिंहदेव भगवान की, उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वालन्तं सर्वतो मुखं नृसिंहं विशनं भद्रं मृत्युं मृत्युं नमामहं। ये कोई मजाक नहीं है, ये प्रहलाद महाराज का परंपरा है। हे भूलना मत, प्रहलाद महाराज भी हमारा परंपरा का नारद मुनि का जो है चेला, उसके लिए भगवान भगवान अवतार, एक छोटा सा बालक के लिए भगवान अवतार ले लिया। विचार कीजिए, आश्चर्य की बात है, एक छोटा सा बालक के लिए भगवान स्वयं वैकुंठ से अवतार ले लिया, और वो कहां? कंब से। हिरण्यकश्यप पूछते हैं कहां तुम्हारा भगवान है? पिताजी अंदंतरस्तम परमाणुचयंतरस्तम गोविंदमादि पुरुषम परमाणु मने कहां कहां इतरा तत्र सर्वत्र मई पश्यति सर्वत्र, कहां है? ये कंब में है क्या? हाँ पिताजी है। और आचार्य बताते हैं भगवान नृसिंह वास्तव में वो हाँ प्रेमंजना चुरित भक्ति विलोचन अपना भक्ति से भगवान को देख लिया कंब में, और नृसिंह भगवान उनको ऐसे किया मैं हूं ना, बोलो उसको बोलो ये बेवकूफ पिताजी बोलो मैं हूं, चिंत घबराओ मत मां सुचा। तो प्रहलाद महाराज ने बोला पिताजी है, दिखाता हूँ तलवार निकाल लिया, डां जिनका भगवान इसी रूप में इतना भयानक रूप स्वीकार किया था। देखिए प्रहलाद महाराज केवल जय श्री हरि, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा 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 हरे हरे। तो प्रहलाद महाराज स्वयं भी आश्चर्यचकित हो गया, भाई कैसे हो गया प्रभु, मैं तो छोटा सा बालक हूँ और सारे बहुत बड़ा देवी देवता ब्रह्मा दया सुरगना मुनयो च सिद्धः सत्वैकता नगतयो वच संप्रवाहैः नाराधितुं पुरुगुणैरधुनापि विप्रूं किं तोषमर्हसि समे हरिर उग्र जाति। मैं तो उग्र जाति म्लेच्छा देश से आ गया यार, मेरा पिताजी राक्षस था, शराब पिता था, उनका देवता लोगों को खाता था, मेरा पिताजी था ऐसा राक्षस, मैं उनका पुत्र हूँ, हरिर उग्र जाति। और ये ब्रह्मा दया सूरगना मुनयो सर्वभूत महात्मा लोग जीबीसी एबीसी बीबीसी सब लोग जो है, लेकिन आप मेरे लिए आया इसलिए प्रभु मैं समझ गया, मैं समझ गया मेरा विचार में मन्ने धना बिजना रूप तपास मेरा विचार में जो है अपना सुंदरता से पैसा से तपस्या से कुछ प्रभाव करने वाला नहीं है कोई आपके लिए। फिर भक्तिया तुतोषा भगवन गजायुथ पाया, हाथी गजेंद्र बिल्कुल
डल एलिफेंट हाथी जानवर उनको आपका मोक्ष उनको आपका धाम मिल गया उनका कृपा मिल गई क्या भक्तिया तुतुष आपको संतुष्टि बना दिया अपना भक्ति से और भक्ति से जो है ये बहुत आसानी कलयुग में है थोड़ा सा सेवा करना वैष्णव सेवा नामा रुचि और जीव दोया सबको भगवान के बारे में प्रचार करना भगवान का नाम लेना और सबसे श्रेष्ठ कलयुग का कवच वितरण करना सबको कलौ दोष निधि राजन अस्ति एको महद्गुणन कीर्तन देव कृष्णस्य मुक्त संग परम व्रजित बस खत्म विराम इसलिए हम लोग अगर 2-3 घंटे कीर्तन किया होता ये भागवतम क्लास था ये सार है क्यों क्यों घुमा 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 संपूर्ण सार सो रहा है अभी क्योंकि अभक्त लोग तत्पर्य देते हैं इसलिए वो सार उठा ही नहीं है अभी तक लेकिन जब प्रभुपाद जी भक्त उनका जीवन उनका प्रवचन है उनका जीवन देख करके हमको सार मिल जाएगा इसलिए हम लोग आइए हम लोग भाग्यशाली हैं उसी सार को लेके GPS पालन करके गुरु परंपरा सिस्टम आप दूसरे को जो है हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे बहुत सारे जीव को पकड़ के फिर मंदिर में लेके आना भगवान के चरण में तब आपको कृपा मिलेगा क्योंकि भगवान बोला ऐसा व्यक्ति बहुत प्रिय हो जाता है मेरे लिए न चे तस्मात मनुष्य येषु कश्चित मत प्रिय कृत्यम इसलिए आप भगवान के पार्थसारथि के लिए शिशिराधा पार्थसारथी जी के लिए गौरनिताय सीताराम लक्ष्मण हनुमान जी के लिए बहुत प्रिय हो जाइए और खुशी रहिए हरे कृष्ण ग्रंथराज श्रीमद भागवत महापुराण की थैंक यू भक्तवृंदा जिंदाबाद जिंदाबाद